बल्ले बैठ परिजात। अबे बात तो सुन ले। जी शौकी भाई बोलो। ये मुझे इतने अदब से शौकी भाई ना कहा गया, इसमें बहुत शर्म आती है यार। मैंने तो दुश्मनों से बढ़ के किया तेरे साथ, तू बस मैंने शौकी क्या है। मैंने तुम्हें बोला है ना, जो हुआ सो हुआ, भूल जाओ, मुझे किसी से कोई गिला नहीं है। हजार जूते मार ले शौकी के सर पर, लेकिन ये बात अपने दिल से निकाल दे कि शौकी ने जानबूझ के किया तेरे साथ। शौकी बुरा इंसान जरूर है, शौकी मानता है, बगैरत नहीं है शौकी। और मैं खुद सारे मोहल्ले वालों को इकट्ठा करके सारी हकीकत बता दूंगा, फिर जो जिसने बिगाड़ना बिगाड़ ले, पर तेरे सर से इल्जाम हटा के रहेगा ये शौकी। और वैसे भी वो नईद की बच्ची है, बड़ी गुन्नी और मीसनी है, मुझे पक्का यकीन है उस रात छत पे कोई था उसके साथ। शौकी भाई एक बात मानोगे मेरी? मिठू तो हुक्म तो कर, तेरे लिए जान भी हाजिर है, बता। उस पर आइंदा अपनी जुबान से नाहिद या उस रात के वाकये का नाम ना लेना और ना ही किसी और से उसका जिक्र करना। और अगर दिल से मेरी इज्जत करते हो तो आइंदा नाहिद की तरफ नजर उठा के बिना देखना, उसे मेरी पहली और आखिरी दरखास्त है। तो सिर्फ नाम का नहीं, तो अंदरों भी परी जाता है, बात याद रखी मेरी। पर वो नाहिद वो परी नहीं है, वह पूरी चुड़ैल है। चल जाज वादा किया तेरे साथ, और नहीं लेगा शौकी उसका नाम, ना ही एक खोज लगाने की कोशिश करूंगा कि उसका वो नाम मालूम आशिक कौन था, तो मेरी आठ पाते ही पलट के छुप गया था। वादा है ना, फिरोगे तो नहीं अपनी बात से? मैं तुझे कहना बुरा हूँ, बगैरत नहीं हूँ, या मैंने तुझे पहचानने बड़ी देर कर दी, हो सके मैंने माफ़ कर दी है, लेकिन ये बात याद रखी, तूने खरीद लिया शौकी को किसी जर खरीद गुलाम की तरह। तुझे जिंदगी में कभी मसला हो तूने एक दफ़ा बताना है, और भागा चलाऊंगा तेरे पास, जा वादा किया।